नेस मम्मी के बुझे पाए लिनिट के बुझे देवे के व्हाई डू यू टेल ए लाई। हाँ लाए এটা গোটে আমার কোন কি কনসেপ্ট সাবজেক্টিভ না এটা গোটে ফিজিক্যাল এক্সিস্টেন্স নাই তার এটা গোটে আমার অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন ইমোশন অনকাউন্টেবল টাস্ক। অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন মানে যার আমার কন্ট্রাক্ট নুহে যোটা সরি কংক্রিট নাউন নুহে যোটা সেটা অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন লাই ইজ নট এ কংক্রিট নাউন ইজন্ট ইট তার ফিজিক্যাল এক্সিস্টেন্স এ নাই এটা গোটে কংক্রিট নাউন নুহে দ্যাট ইজ অ্যান অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন ইজন্ট ইট ট্রুথ হয়েগলা লাই হয়েগলা এগুলো সব আমার অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন। নেক্সট নেক্সট উই গেট উল ফ্রম শিপ হুইচ হোয়াট ইজ এ ম্যাটেরিয়াল নাউন উল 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 বিউটি ডাজন্ট নিড এনি অর্নামেন্টস হুইচ হোয়াট ইজ অ্যান আনকাউন্টেবল নাউন বিউটি বিউটি বিকজ ইট বিউটি ইজ অ্যান অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন অ্যাবস্ট্রাক্ট নাউন অ্যান্ড ম্যাটেরিয়াল নাউন বোথ আর আনকাউন্টেবল নাউন। নেক্সট ওয়ান हाँ आई बिलीव इन इज ऑनेस्टी ये ऑनेस्टी वाला वर्ड ऑलरेडी आ सेट ले इट कर देवे। नेक्स्ट इज बिलीव किरण परफॉर्मेंस वाज नॉट किरण्स एक्चुअली किरण्स परफॉर्मेंस वाज नॉट इम्प्रेसिव इन टेस्ट ओके व्हिच वर्ड इज अ किरण प्रॉपर नाउन प्रॉपर नाउन किरण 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 यस। किरण नेक्स्ट अ डॉग वॉक्स एट नाइट व्हिच वर्ड इज अ मैस्कुलिन नाउन डॉग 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 मैं डॉग मेटर की बुझे रही हूँ तो हाँ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ନାଉନ୍ର ଯେଉଁ ଜେଣ୍ଡର ଅଛି ଚାରି ପ୍ରକାର ଜେଣ୍ଡର ଅଛି ରାଇଟ୍ ଚାରି ପ୍ରକାର ଅଛି ଆମର କ'ଣ କ'ଣ ମାସ୍କୁଲାଇନ୍ ଫେମିନାଇନ ଫେମିନାଇନ୍ ଫେମିନାଇନ ନ୍ୟୁଟର ଆଣ୍ଡ କମନ୍ ଇଜେଣ୍ଟ ଇଟ୍ ଏଇ ଚାରିଟା ଜେଣ୍ଡର ଆମର ଅଛି ଯାହାକୁ ଆମେ ଫିମେଲ୍ ଆଉ ମେଲ୍ ଇଏ କରିପାରନ୍ତି ମେଲ୍ ଜେଣ୍ଡର ଗୁଡ଼ା ଆମର ହେଲା ମାସ୍କୁଲିନ୍ ଜେଣ୍ଡର ଫିମେଲ୍ ଜେଣ୍ଡର ଗୁଡ଼ା ଆମର ଫେମିନାଇନ୍ ଜେଣ୍ଡର ନ୍ୟୁଟର ଯେଉଁଟାକି ଆମର ନନ୍ ଲିଭିଂ ଥିଙ୍ଗସ୍ ସେଗୁଡ଼ା ଆମର ହେଲା ନ୍ୟୁଟର ଜେଣ୍ଡର ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ ଏବାଉଟ୍ ଦ କମନ୍ ଜେଣ୍ଡର ଯେଉଁଟାକି ବୋଥ୍ ମେଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଫିମେଲ୍ ଯେମିତି ଗୋଟେ ଟିଚର୍ ମେଲ୍ କ୍ୟାନ୍ ଅଲସୋ ବି ଏ ଟିଚର୍ ଆଉ ଫିମେଲ୍ କ୍ୟାନ୍ ଅଲସୋ ବି ଏ ଟିଚର୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଟିଚର୍ ଚାଇଲ୍ଡ ଡକ୍ଟର ଓକେ ଦେ ଆର୍ ଅଲ୍ ଫ୍ରମ୍ କମନ୍ ଜେଣ୍ଡର ମାନେ ଦୁଇ ଜଣ ରହିପାରିବେ ମେଲ୍ ବି ରହିପାରିବେ ଫିମେଲ୍ ବି ରହିପାରିବେ ବଟ୍ ହିଅର୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଆସ୍କିଂ Which word is a masculine noun? So dog is a masculine noun. अगर यहाँ पे बीच हो मैंने ये थी हमारा बीच था ना ताले हमारे छोटा कौन चलियो होता चलियो मैडम मजे मजे feminine हिंदी वाले चलियो feminine okay thank you next मैडम जी मैम कैट डॉग तो कैट था कॉमन मैडम नाउन है ये कैट दे था मैडम कॉमन नाउन तोड़ कुछ ডগ আউ ক্যাট ম্যাম ইয়ে ইয়ে কমন নাউন কাহিঁকি যাই পারিবনি কারণ ইয়ে পুয়া পিলা বি ডগ অছি ঝিও পিলা বি ডগ অছি ହଁ ସବୁ କମନ୍ ନାଉନ୍ ହିଁ ର ଜେଣ୍ଡର ଥାଏ ନା ଗୋଟେ ଗର୍ଲ ବି ଗୋଟେ କମନ୍ ନାଉନ୍ କିନ୍ତୁ ସେଟା କୋଉ ଜେଣ୍ଡରର ଫେମିନିନ୍ ଜେଣ୍ଡରର ଯେମିତି କି ମ୍ୟାମ ଆମର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆମର କୋଉଥିରେ କମନ ନାଉନ୍ ରେ ଯିବ ଡକ୍ଟର ଇଏ ବି ଆମର ମ୍ୟାମ କମନ୍ ରେ ଯିବ କାରଣ ଡକ୍ଟର ଝିଅ ଅଛନ୍ତି ପୁଅ ବି ଅଛନ୍ତି ତ ଡଗ୍ ବି ମ୍ୟାମ ଝିଅ ଅଛି ପୁଅ ବି ଅଛି ଆଚ୍ଛା ଡକ୍ଟରଟା ଗୋଟେ କ'ଣ କମନ୍ ନାଉନ୍ ନୁହେଁ କି ନାଇଁ ଡଗ୍ କଥା ମୁଁ କହୁଛି ଡଗ୍ କ୍ୟାଟ ହଁ ଡଗ୍ ଡଗ୍ ଗୋଟେ ଆମର କମନ୍ ନାଉନ୍ ଡଗ୍ ଗୋଟେ ଆମର କମନ୍ ନାଉନ୍ କମନ୍ ନାଉନ୍ର କୋଉ ଜେଣ୍ଡର ମାସ୍କୁଲିନ୍ ନା ହଁ ଫିମିନାଇନ୍ କଲେନ ହଁ ଆଉ ସେମିତି ଠିକ୍ ଅଛି କ୍ୟାଟ ବୁଝିପାରିଲି କ୍ୟାଟ ଆପଣ କହିଲେ ନା ଆଜ୍ଞା ହଁ କମନ୍ ୱେଲ୍ଥ କ୍ୟାଟ କ୍ୟାଟଟା କୋଉ ନାଉନ୍ କମନ୍ ନାଉନ୍ କମନ୍ ନାଉନ୍ କମନ୍ ନାଉନ୍ ହ୍ୟାଲୋ ହଁ ବୁଝିପାରେ ମ୍ୟାମ ବୁଝିପାରିଲେ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ହଁ ତାର ମାସ୍କୁଲିନ୍ ନାହିଁ କି ଫେମିନାଇନ୍ ନାହିଁ ମାନେ ଆର ଅଲଗା ଅଲଗା ଆମେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିପାରିବାନି ଏଟା ବୋଥ୍ କ୍ୟାନ୍ ବି କ୍ୟାଟ ଓନ୍ଲି ତ ଏଟା ଆମର ଗୋଟେ କମନ୍ ନାଁ ଆଜ୍ଞା ହେଇଗଲା ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ୱାର୍ଡ ହିରୋଜ୍ କ୍ୟାନ୍ ନେଭର୍ ଲେ ଡାଉନ୍ ଦେୟାର ୱାର୍ଡ୍ସ ହ୍ୱିଚ୍ ୱାର୍ଡ୍ ଇଜ୍ ଏ ପ୍ଲୁରାଲ୍ ନାଉନ୍ ହିରୋଜ ୱାନ୍ ମୁନ୍ ହିରୋଜ ସାଇନ୍ସ ଆଟ୍ ନାଇଟ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ୱାର୍ଡ୍ ଇଜ୍ ଏ ପ୍ରପର୍ ନାଉନ୍ ମୁନ୍ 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 ୱି ନେଡ୍ ପିସ୍ ଇନ୍ ଆର୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଆନ୍ ଆବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ନାଉନ୍ ପିସ୍ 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 ଓକେ ନେକ୍ସଟ ହ୍ୱାଟ ଏ ଗ୍ରେଟ୍ ଆଇଡିଆ ଏଇଥିରେ ମେ ବି କାହାର କାହାର ଡାଉଟ୍ ଥାଇପାରେ ଆଇ ୱିଲ୍ କ୍ଲିୟର୍ ଇଟ୍ କ'ଣ ଗ୍ରେଟ ଆଇଡିଆ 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 ମୋର ଗ୍ରେଟ ହଁ ବି ମୋର ଡାଉଟ୍ ଆଇଡିଆ ବି ଥିଲା ଦୁଇଟା ବି ହେଇପାରେ
आइडिया एनी डाउट इन दिस क्वेश्चन? आइडिया मैम, एनी डाउट इन दिस क्वेश्चन? एटी आइडिया माने कौन? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ आइडिया हियर? आइडिया आइडिया मीन्स मींस थॉट थॉट। मैम। आइडिया माने एटी गोटे हला मोर थॉट में गोटे प्लान। ओके गोटे प्लान या फिर गोटे सजेशन या फिर गोटे थॉट हे परे आ कौन हे परे? आइडिया माने हाँ स्पेशली प्लान हो गई हे परबो सजेशन हे परबो थॉट हे परबो। तो एटी से क्वेश्चन पचारु छी कि व्हाट अ ग्रेट आइडिया। ओके व्हाट अ ग्रेट आइडिया। तो एटी आइडिया टा गोटे काउंटेबल नाउन। नेक्स्ट कैन यू गिव मी सम एडवाइस व्हिच व्हाट इज अ नॉन काउंटेबल मैडम नाउन? टिके गोटे डाउट थिला। हाँ मैडम से जो पचारछी व्हाट ए ग्रेट आइडिया, आइडिया टा को मैडम कोन सेटा तो फिजिकल नोय ना, सेटा केमिति काउंट हाँ करू देखो होबे तुम तो सेटा केमिति कहली ना काउंट सेटा करू मैं होबे। एक्सप्लेन करीली। सेटा मैं एक्सप्लेन करीली जदी आइडिया टा गोटे प्लान की प्लान ही उचित ता सेटा हमर गोटे काउंटेबल नाउन। जदी गोटे गोटे जी पिक्चर ही जाउची और एन इंप्रेशन इन योर माइंड। ओके लाइक समबडी और समथिंग इज लाइक दैट गोटे इंप्रेशन ही जाउची तले सेटा हमर हे जीव गोटे अब्स्ट्रैक्ट नाउन। ओके अब्स्ट्रैक्ट नाउन हे गेले सेटा हमर कोन हे जीव गोटे अनकाउंटेबल नाउन। ओके आइडिया रे भी प्लुरल फॉर्म अछि ना, हां एटी हमें आइडिया व्हाट को आन आइडिया कहू चंती। ओके आगे रिगेटिंग तो देखंतु एटी हमर अब्स्ट्रैक्ट नाउन हे जाउची जदी ताले अनकाउंटेबल हे जाउची। जदी हमें एटा गोटे प्लान कहू छे ताले एटा हमर गोटे काउंटेबल नाउन हे जाउची। तर मीनिंग वाइज हमर एटा चेंज हे जाउची। मैडम मैं एमती भी कहि परबा जेमती सेठी देची ए ग्रेट आइडिया माने गोटे आइडिया को बुझौची तो एटा काउंटेबल आमे एमती भी ताको डिफाइन करि परबा। देखो मुंगन ती कहबे कि ही हैज सम आइडियाज अबाउट द सिचुएशन। He ओके has some very strange ideas about the education. इटे हमें ideas कोई पढ़चे? ओके Okay. इटे जमते हमें कोई ले what an idea means an opinion. Okay. और a belief, or belief, or opinion. But इटे हमें कोई बे कि he has some very strange ideas about education means idea experience हो परिवो ideas माने इटे experience ही परिवो. Okay. या कमी गोटे फिलिंगस हो पार हाँ गोटे पिक्चर आम माइंड आस जा गोटे माइंड गोटे इम्प्रेसन आस जाऊँ जिते दैट बिकम्स आबस्ट्राक्ट। ओके मैम थैंक यू। नेक्स्ट कैन यू गिव मी सम एडवाइस व्हिच व्हाट इज अ नॉन काउंटेबल नाउन? एडवाइस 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 नेक्स्ट चिल्ड्रन ब्रोक द विंडो पेन व्हिच वन इज अ प्लूरल नाउन हियर? चिल्ड्रन वेरी चिल्ड्रन गुड। नेक्स्ट वन चिल्ड्रन वेयर वाज सारा डिड यू सी हर? सारा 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 प्रॉपर नाउन। हाउ मेनी स्टूडेंट्स इन योर क्लास व्हिच वन इज अ काउंटेबल नाउन? स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स। माय चेयर इज मेड अप ऑफ फूड व्हिच वर्ड इज अ मटेरियल नाउन? फूड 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 राइट। राइस इज माय फेवरेट डिश व्हिच वर्ड इज अ नॉन काउंटेबल नाउन? राइस राइस राइस। माय मदर हैज स्ट्रांग विजडम व्हिच वर्ड इज एन अब्स्ट्रैक्ट नाउन? विजडम विजडम। डू नॉट हाइड द फैक्ट व्हिच वर्ड इज अ काउंटेबल नाउन? ठीक अच्छे आम आज स्टार्ट करवा नाउन आम कम्प्लीट कर हेलो मैडम कंक्रीट नाउन टिके बुझी हेला नी। हाँ मु कहू छी देखो स्क्रीन विजिबल हो छी? यस मैम यस मैम। देखो तो नाउन को हमें कहितले कि नाउन इज ऑफ फाइव टाइप्स। ओके नाउन इज ऑफ फाइव टाइप्स। वन रे कौन टू रे कौन मैम प्रीवियस वीडियो रे एटा अछि। हां अछि कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन कलेक्टिव नाउन अब्स्ट्रैक्ट नाउन एंड मटेरियल नाउन। देखो ई जो कॉमन प्रॉपर कलेक्टिव एंड कॉमन प्रॉपर कलेक्टिव एंड मटेरियल नाउन ई चारिटा नाउन हला हमरा कंक्रीट नाउन। ओके ये चारटा हमारा है कंक्रीट नाउन आउ
ଏଇଟା ହେଲା ଆମର ଆବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ନାଉନ୍। ତ ଟୋଟାଲ ଆମେ 5ଟା ନାଉନ୍କୁ 2 ଟାଇପ୍ସରେ ଡିଭାଇଡ୍ କରିଦେଉଛେ, ଗୋଟେ ହେଲା କଂକ୍ରିଟ୍, ଗୋଟେ ହେଲା ଆବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ। କଂକ୍ରିଟ୍ ମାନେ ଯେଉଁଠି ଜିନିଷଟାକୁ ଆମେ 5 ସେନ୍ସ ଅର୍ଗାନ୍ସରେ ତାକୁ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିପାରୁଛେ, ଦେଖିପାରୁଛେ, ଛୁଇଁପାରୁଛେ, ତା'ର ଗୋଟେ ଫିଜିକାଲ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟାନ୍ସ ଅଛି, ସେଇଟା ହେଲା ଆମର ଗୋଟେ କଂକ୍ରିଟ୍ ନାଉନ୍। ଆଉ ଯାହାର ଫିଜିକାଲ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟାନ୍ସ ନାହିଁ, ଯେମିତିକି ବିୟୁଟି ହେଇଗଲା, ୱିଜଡମ୍ ହେଇଗଲା, ତ ଏଇସବୁ ଆମର କ'ଣ, ତା'ର ଗୋଟେ ଫିଲିଙ୍ଗସ୍, ଗୋଟେ ଫିଲିଙ୍ଗସ୍, ଗୋଟେ କ୍ୱାଲିଟି, ଯେଉଁଟାକୁ ଆମେ କୌଣସି ସେନ୍ସ ଅର୍ଗାନ୍ ଦ୍ୱାରା ୟୁଜ୍ କରିପାରୁନେ, ଆମେ ତାକୁ ତା'ର ଫିଜିକାଲ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟାନ୍ସ ନାହିଁ, ତାକୁ ଆମେ ଫିଲ୍ କରୁଛେ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆବଷ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ। ଓକେ, କ୍ଲିଅର? ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଚାଲନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ନେକ୍ସଟ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଅଲରେଡ଼ି ଆମେ ନାଉନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ, ଟେଷ୍ଟ ବି ସରିଯାଇଛି, ସୋ ଲେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ୱିଥ୍ ଦ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରୋନାଉନ୍ କ'ଣ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ରୋନାଉନ୍ ହେଲା ପ୍ରୋନାଉନ୍ ଅ ଇଜ୍ ୱାର୍ଡ଼ ୱାର୍ଡ଼, ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ୟୁଜ୍ଡ ଇନଷ୍ଟେଡ୍ ଅଫ୍ ନାଉନ୍। ୟେସ୍, ଅ ୱାର୍ଡ଼ ଦ୍ୟାଟ୍ ରିପ୍ଲେସେସ୍ ଅ ନାଉନ୍, ଅ ୱାର୍ଡ଼ ଦ୍ୟାଟ୍ ରିପ୍ଲେସେସ୍ ଅ ନାଉନ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଯେଉଁଟା ଆମେ ନାଉନ୍ ଜାଗାରେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଯେଉଁଟା ଆମେ ନାଉନ୍ ଜାଗାରେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଯେମିତିକି ରାହୁଲ ପାଖରେ ଆମେ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରିବା, ହି। ଓକେ, ରେଖା ପାଖରେ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରିବା, ସି। ବଏଜ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ଗର୍ଲସ୍ ପାଖରେ, ବଏଜ୍ ମିନ୍ସ ପ୍ଲୁରାଲ୍, କି ଗର୍ଲସ୍ ପାଖରେ ଆମେ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରିବା, ଦେ। ଓକେ, ଡଗ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ଟାଇଗର୍ ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବା, ଇଟ୍। ଓକେ, ସୋ ଟୁ ଆଭଏଡ୍ ଦ ରିପିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ନାଉନ୍ ଏଗେନ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ଏଗେନ୍ ଇନ୍ ଦ ସେମ୍ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ, ୱି ୟୁଜ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍ ଟୁ ଆଭଏଡ୍ ଦ ରିପିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ନାଉନ୍। ଓକେ, ଟୁ ଆଭଏଡ୍ ଦ ରିପିଟେସନ୍, ରିପିଟେସନ୍କୁ ଆଭଏଡ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ନାଉନ୍ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି। ଓକେ, ତ ସେମିତିକି ଆମର ନାଉନ୍ କେତେ ପ୍ରକାର ହେଇପାରିବ, ନାଉନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ନାଉନ୍ ଆମର କେତେ ପ୍ରକାର ହେଇପାରିବ, ସରି ନାଉନ୍ ପ୍ରନାଉନ୍ ନା ମ୍ୟାମ୍, ପ୍ରନାଉନ୍ ଆମର କେତେ ପ୍ରକାର ହେଇପାରିବ, ମ୍ୟାମ୍ 8 ପ୍ରକାର। ହଁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର ଦେଖନ୍ତୁ ପର୍ସନାଲ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଓକେ, ନମ୍ବର 2 ଇଣ୍ଡେଫିନାଇଟ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍, ଇଣ୍ଡେଫିନାଇଟ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ନମ୍ବର 3 ଡେମନଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ। ଓକେ, ହଁ, ଡେମନଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ରିଲେଟିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍ ନେକ୍ସଟ ଇଜ୍ ନମ୍ବର ରିଲେଟିଭ 4 ରିଲେଟିଭ ରିଲେଟିଭ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ରିଲେଟିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ନେକ୍ସଟ ଇଣ୍ଟରଲେଟିଭ, ରେସିପ୍ରୋକାଲ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ନମ୍ବର 6 ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଭ, ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍। ପଜେସିଭ, ନମ୍ବର 7 ପଜେସିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍, ରାଇଟ। ନେକ୍ସଟ ଇଣ୍ଟରଲେଟିଭ, ଆଇ ମିନ୍ ଇଣ୍ଟରଲେଟିଭ, ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟିଭ ପ୍ରୋନାଉନ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଦେୟାର, ୟେସ୍, ଇଣ୍ଟରଲେଟିଭ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଦେୟାର, ଏକ୍ସକ୍ଲାମେଟରୀ, ଏକ୍ସାକ୍ଟଲି, ଭେରି ଗୁଡ୍। Relative is there, reflexive is there, possessive, interrogative is already written, last one is exclamatory. So, okay, how many types of pronouns we are discussing here? 10. Reflexive. 6 men. Yes, reflexive. Okay, reflexive pronoun. ଓକେ, ଆନଦର ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଦେୟାର। ଏଇଟା ଆମର ଯୋଉ ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଭଟା ଆମେ ଏଠି ଲେଖିଲେ ନା, ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଭ, ତା ସେ ସେମ୍ ତାର ଡିଫରେଣ୍ଟ ୟୁଜ୍ ବି ହେଇପାରେ। ଓକେ, ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ କୁହନ୍ତି, ଏମ୍ଫାଟିକ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍, ଏମ୍ଫାଟିକ୍। ଓକେ, ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଏମ୍ଫାଟିକ୍ ପ୍ରୋନାଉନ୍ ବି କହୁଛନ୍ତି। ଓକେ, ଏମ୍ଫାଟିକ୍ ଆଣ୍ଡ ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଭ ସେମ୍, କିନ୍ତୁ ତାର ୟୁଜେସ୍ ଡିଫରେଣ୍ଟ, ଏଇଟା ବି ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ଓକେ, ଦେଖନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର ହେଲା ଗୋଟେ ପର୍ସନାଲ ପ୍ରୋନାଉନ୍, ପର୍ସନାଲ ପ୍ରୋନାଉନ୍। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ପର୍ସନାଲ ପ୍ରୋନାଉନ୍ ପାଇଁ ଆମେ ପର୍ସନ୍କୁ ଜାଣିବା। ଓକେ, ପର୍ସନ, ପର୍ସନ ଆମର କ'ଣ କ'ଣ, 3ଟା ପର୍ସନ ଅଛି। ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପର୍ସନ, ସେକେଣ୍ଡ ପର୍ସନ, ଥାର୍ଡ ପର୍ସନ। ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପର୍ସନ କ'ଣ, ଗୋଟେ ସ୍ପିକର, ସ୍ପିକର ଯିଏ କହେ ସେ ହେଲା ଗୋଟେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପର୍ସନ ହେଇପାରିବ।
नेक्स्ट सेकंड पर्सन इज द लिसनर एंड थर्ड पर्सन इज द अबाउट हुम वी टॉक अबाउट हुम वी टॉक ओके सेटा हला हमरा थर्ड पर्सन इंति के एग्जांपल स्पीकर रे हमरा कोन कोन हे परबो बोल कोन दो आई आई वी वी सिंगुलर रे आई प्लुरल रे वी ओके एंड सेकंड पर्सन ने टू यू इन सिंगुलर आल्सो यू इन प्लुरल आल्सो यू एंड देन थर्ड पर्सन एक्सेप्ट आई वी यू ऑल आर थर्ड पर्सन एक्सेप्ट आई वी एंड यू ऑल आर थर्ड पर्सन इन सिंगुलर इट कैन बी ही सी एंड इट और एनी नेम आम पर्सन डिस्कस करे पर्सन ओके पर्सनल प्रोनाउन तापर डिस्कस करें पर्सन डिस्कस करे नाउन भी रहीपर एनी नेम एंड इन प्लूरल दे ओके देखो पर्सनल प्रोनाउन पर्सन जानगले पर्सन था फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन फर्स्ट पर्सन कैन बी द स्पीकर सपोज आई एम स्पीकिंग ओके वी आर प्लेइंग हाँ आम डिस्कसन करे समवन इज सेकंड पर्सन मीन हु इज द लिसनर एंड वी आर टॉकिंग अबाउट समवन दैट इज थर्ड पर्सन ही इज प्लेइंग सी इज प्लेइंग इट इज अ गर्ल दैट इज कॉल्ड थर्ड पर्सन तो आम ए फर्स्ट रू स्टार्ट करवा पर्सनाल प्रोनाउन पर्सन को जब न बुझीवा तो आम पर्सनाल प्रोनाउन को भी बुझाने दैट्स व्हाई आई टोल्ड कि पहले हम पर्सन को जानवा नेक्स्ट इज पर्सनाल प्रोनाउन देखु आराम से अटेंशन आप शुणु फास्ट बुझी जातु सब्जेक्ट क्लारीटी सुड भी देयर क्लीयर हो गला परे आपन कोनो से प्रॉब्लम होबानी ओके पर्सनल प्रोनाउन रे हमरा कोन कोन आसीबो पर्सनल प्रोनाउन ने हमरा आसीबो देखो आई आई यू सी सी इट एंड दे इट एंड दे ओके मी अस दे मासियो ने की सेटा बुझीबा एबे पर्सनल प्रोनाउन ने सेटा आसीबो नी ओके प्रोनाउन तो आसीबो किंतु पर्सनल प्रोनाउन आसीबो नी सेटा में बुझीबा पर्सनल प्रोनाउन आसीबो किंतु तार को केस रे आसीबो दीटा केस रे आसीबो गोटे आमर सब्जेक्ट गोटे ऑब्जेक्ट एटा में बुझीबा आगे एटा बुझंतु ही एंड सी ए दीटा रे आमर हीटा आमे कोन पे यूज करंती मास्कुलिन पे एंड सीटा आमे यूज करंती फेमिनाइन पे देखो तो फेमिनाइन प्रोनाउन पे जिमते कि हीटा गोटे प्रोनाउन तो मास्कुलिन पे ही एटा आमे जानि छंती तो बाकी हमर जहाँ रहला आई वी यू ईट एंड दे सेटा हमें बोथ मास्कुलिन एंड फेमिनिन कॉमन हमें याकु यूज कर परबा आई वी यू ईट एंड दे ओके एटा हमें कॉमन यूज कर परबा जेमति कि हमें मास्कुलिन जेंडर अपन जानि थिबे ना बॉय मेन हस्बैंड सब मास्कुलिन जेंडर हो गेला फेमिनिन जेंडर गर्ल वुमन वाइफ मदर सब हमर फेमिनिन जेंडर हो गेला तापे हमें सी यूज करछे न्यूट्रल जेंडर जमती कि बुक पेन बैग चेयर आपको सब आम न्यूट्रल जेंडर नॉन लिविंग थिंग्स एंड कॉमन जेंडर आम जाने तो या भितर ये प्रोनाउन गुड़ाक भितर आम सब प्रोनाउन सब जेंडर पर मास्कुलिन एंड फेमिनिन पर कि ही एंड सी को छाड़ी ओके नेक्स्ट इज नेक्स्ट देखु आप जो कहले पर्सनाल प्रोनाउन आम हो पारे कि सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट हो पार सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट हो पार सब्जेक्ट जगह ये सब रही पार आई वी यू ही शी इट एंड दे ओके आउ से पर्सनल प्रोनाउन टा हमरा ऑब्जेक्ट पर्सन कौन हो पार आई टा कौन हो मी वी टा कौन हो अस यू यू कौन हम यू ही रही he him she her it her it kon hobo eating hobo it it's eating hobo okay next them okay eta amar eta ko bhi ame kon kahuche eta ko bhi ame personal pronoun kahuche jota ki amar two types subjective as well as objective to subject place re aga ame use karche tahale seta amar subjective okay ऑब्जेक्ट जगह यूज करूँ तो
ऑब्जेक्टिव एग्जांपल्स किमती है पर एग्जांपल्स तो भाई चंद्र हेलो हाँ मैम ही सर्चिंग मी ही इज सर्चिंग मी ओके योर सेंटेंसेस ही इज सर्चिंग मी देखो तो सब्जेक्ट जगह रे हमरो ही रहला द ऑब्जेक्ट जगह रे हमरो मी रहला ऑब्जेक्ट जगह रे मैं एठी कह परबे नहीं कि ही सर्चिंग आए अरे साउंड तो माने भंग धन रे गुड एवरीवन ए धन्ना देखो एबे पर्सनल प्रोनाउन टा हम जो डिस्कस करिले आई होप समस्त बुझी गले पर्सनल प्रोनाउन नेक्स्ट इज हम को जगह रे ईट यूज करिबा छटा भी जान दियंतु ईट हम को जगह रे यूज करिबा नॉन लिविंग थिंग्स पकरे हम ईट यूज कर परिबा ओके एनिमल्स पकरे हम ईट यूज कर परिबा ओके चलंतु एटा गुटे मु बॉक्स रे आपन मु देखो छी प्रोनाउन टा फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन ओके फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन थर्ड पर्सन ने हमारा पर्सनल प्रोनाउन ने सब्जेक्टिव एज वेल एज ऑब्जेक्टिव सेटा आपण बुझी गले फर्स्ट पर्सन ने कोन हे जीवो आई मी वी अस यू यू इन प्लूरल आल्सो सेम एंड ही सी इट सेटा हे जीवो हिम हर ओके एंड दे हे जीवो देम ठीक अच्छे यहाँ आम पर्सनाल प्रोनाउन दैट्स इट आउ किछ नाही ओके तापर हमें कौन करिबा नेक्स्ट इज पर्सनल प्रोनाउन पर हमें कौन सीखा नेक्स्ट इज पजेसिव एटा बहुत इम्पोर्टेंट पजेसिव प्रोनाउन ओके पजेसिव प्रोनाउन टा भल भाव शुणु यहाँ आम बहुत कन्फ्यूजन हो जाए पजेसिव प्रोनाउन आउ ये गोटे छोट मैंने गोटे सिली मिस्टेक समस्ते प्राय करते पजेसिव प्रोनाउन ने से भलसे बुझाऊँ प्लीज फोकस हिअर भलसे बुझु भलसे शुणु ओके पजेसिव प्रोनाउन मैंने कौन जोटा को आम पजेसिव मैंने गोटे कौन गोटे ओनरशिप या बिलंगिंग मैंने यहाँ मोर तोर ओके तार मैंने जोटा गोटे दिस इज माई हाउस कितु माई इज अल्सो पजेसिव बट माई पाखे आम कौन यूज कर माई पर गोटे नाउन यूज कर हाउस माई हाउस ताकूम जदि एडजेक्टिव पजेस दिस इज कॉल्ड पजेसिव एडजेक्टिव जोटा आम नाउन पाई नाउन को कौन डेस्क्राइब करे एडजेक्टिव तो माई इज नॉट ए प्रोनाउन माई इज एन एडजेक्टिव एडजेक्टिव प्लस नाउन जदि होगा आम रिप्लेस कर पजेसिव प्रोनाउन रे कौन हो mine this house is mine okay to eti amara mine pare amara house habani okay mine pare ame house use karibani this house is mine this is my house this house is mine this is my pen this pen is mine okay to ei jo my word he gala my he gala our their okay your ये बहुत जन कन्फ्यूज हूँ कि दिज आर प्रोनाउन दिज आर नॉट प्रोनाउन दिज आर एडजेक्टिव व्हिच टाइप ऑफ एडजेक्टिव इट इज दिस इज आल्सो पजेसिव एडजेक्टिव कहीं गोटे ओनरशिप को शो कर बिलंगिंगनेस को शो कर तार मोर बट पर हमर कौन रोचे नाउन ओके से आम जापर आइडेंटिफाई करा कौन एडजेक्टिव कि प्रोनाउन जमती कि मुझे गोटे एग्जांपल दौची This cycle is mine. So it mine hoche amara gote pojasi vajik. This is my cycle. This is my cycle. तो इट इज माई पर नाउन रोज दैट इज कॉल्ड दैट इज वाई इट इज कॉल्ड
an adjective. Which type of adjective it is? Possessive adjective. Okay, this is called possessive. Same thing, I mean, person is sabre bujhi jiva possessive adjective ko. Same thing, I mean, first person, second person, third person. So, I ra possessive adjective kon hai jibo? Mine. Okay, we ra possessive adjective kon hai jibo? Ours. You ra kon hai jibo? Yours. In singular and plural, both the cases, yours abo. Next is he, his. Her, hers. Sorry, see, this is not he, her. This is see. See, hers. Eat, its. They, theirs. Okay. तो देखो ये आप नोटिस करूँ देयर्स आवर्स योर्स जदि लगे जाए कौन कह पॉजेसिव प्रोनाउन ओके दिस इज कॉल्ड पॉजेसिव प्रोनाउन तो थोड़ टिके देखो यार डिफरेंस कौन ये जब लिखिद माइ ये लिखिद आवर योर हिज सॉरी हिज ओके हर इट एंड देयर तले एगुडा हमर पजेसिव प्रोनाउन नुहे दिस आर कॉल्ड पजेसिव एडजेक्टिव कारण आमे माय परे गोटे नाउन यूज करूचे सेटा आमे एडजेक्टिव एटा गोटे हमर प्रोनाउन नुहे दिस इज कॉल्ड पजेसिव प्रोनाउन समस्त बुझी गले आई होप प्लीज राइट इन द चैट बॉक्स इफ इट इज नाउ एनी डाउट नो अपोस्ट्रोफी शुड नॉट बी देयर एच ई आर एस एमती हम नहीं दैट विल बी रॉन्ग ओके हर्ट्स लाइक दिस ओके ओके आई एम गिविंग अनदर एग्जांपल ओके एग्जांपल लिखुचे देखो ध्यान से सपोज आई विल से दिस फुटबॉल इज ours this is our football difference dekhantu it our pore ame gote noun use karuche to eita amaro kon hobo adjective but ours ta pore ame konosi noun use garune this football is ours that means what it can replace our football ko ame replace kari paruche ours re तो सेटा आमर गोटे हेगला पजेसिव प्रोनाउन सेमती आउ कौन हो पार एग्जांपल यू कैन राइट इन द चैट बॉक्स इफ यू वांट देखो देखो गोटे मैं लिखुची राहुल राहुल इज वॉशिंग हिज क्लॉथ्स राहुल इज वॉशिंग his clothes okay and Rekha is washing it mole ki bhi her clothes the her clothes ko ame kon replace kari pariba pronoun re hers Rekha is washing hers to eti is ta gote adjective but eti her ta hela amar gote pronoun which type of pronoun it is पॉजिटिव प्रोनाउन सेमती मैं आ गोटे एग्जांपल कहूँ नेक्स्ट एग्जांपल ओके दे आर डूइंग देयर वर्क दे आर डूइंग देयर वर्क ओके एंड आई एम डूइंग माय वर्क
तो ये माय वर्क को हमें कौन रिप्लेस कर परिबा आई एम डूइंग माय आई एम डूइंग माय माने हमें पजेसिव एडजेक्टिव प्लस प्रोनाउन को हमें रिप्लेस करू छे पजेसिव प्रोनाउन रे बट एट देयर वर्क इट जो देयर अच्छी इटा कौन होबे गोटे पजेसिव एडजेक्टिव इज इट क्लियर नाउ यस कंप्लीट तो पॉजिटिव प्रोनाउन जोटा मैंने मेन जिनसा कौन आप कहली पॉजिटिव प्रोनाउन कौन ना पॉजिटिव एडजेक्टिव प्लस नाउन ओके नाउन को रिपीट करूचे ताहले हमर सेटा कौन हो पॉजिटिव पजेसिव प्रोनाउन दैट्स इट एटा हला हमरा पजेसिव प्रोनाउन और पजेसिव एडजेक्टिव भीतर डिफरेंस तो प्लीज बी वेरी वेरी क्लियर हमरा जो माई है गला आवर है गला ओके देयर एगुडा योर एगुडा सब प्रोनाउन नुहे दीज आर नॉट प्रोनाउन्स दीज आर एडजेक्टिव्स दीज आर एडजेक्टिव्स ओके दिस इज व्हाट आई वांट टू कन्वे दैट ये आप समस्ते कन्फ्यूज हो जाते ये कन्फ्यूज हबार ना ओके जदि आम नाउन पूर्व अच्छे से गोटे एडजेक्टिव नाउन नाउन ना तो सीटा गोटे प्रोनाउन दैट्स इट होगा नेक्स्ट नेक्स्ट आम बुझा हाँ गोटे भल अच्छे ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन जोटा मुझे आपको शिखिल से गोटे जिनस क्वेश्चन प्राय पड़े से मैक्सिमम टाइम विल फेस क्वेश्चन फ्रॉम दैट देखो जो सब्जेक्ट प्रोनाउन कहले आ गोटे ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन कहले ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लाइक मी हाँ देन अस यू ओके हिम हर जो ये सब आम अच्छे या देम ओके एगुटा आम जो ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन अच्छे तो भलसे फोकस करके शुणु जदि किछि किछि वर्ड अच्छे हमर जमीती कि लेट लेट लाइक ओके एक्सेप्ट एक्सेप्ट बट बिटवीन इटा हमर सब एरर स्पॉट द एरर रे आसे एमती टाइप रो क्वेश्चन मु कहू छी ठीक ध्यान से सुनंतो देन ओके अनदर वन इज लाइक एनी प्रेपोजिशन एनी प्रेपोजिशन अगर रहला ओके ई सब जदी वर्ड हमर रहला लेट लाइक एक्सेप्ट बट बिटवीन देन और एनी प्रेपोजिशन रहला ओके इफ ई सब जदी गोटे सेंटेंस रे रहला इफ अ प्रोनाउन कम्स If a pronoun comes, okay, सेटा सबु बेले objective रे रहिबो, objective pronoun रे रहिबो, example सहित कहू छी सुनंतु, जेमते की example, let I speak हमरो हबनि, let me speak. सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ओके आ गोटे एग्जांपल दौची जमती कि देर इज नो एनिमिटी देर इज नो एनिमिटी बिटवीन बिटवीन ओके यू ही सी एंड आई तो यहाँ पूरा आम रंग कौन हम आमर बिटवीन यू ही हिरो कौन हम हिम राइट हर एंड मी ओके मैंने ये आम सब्जेक्टिव प्रोनाउन रहा ये आम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ओके ये आम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन रही जिनसा बुझे समस्ते नहीं आवर्स टा हला हमर पजेसिव मी टा हला हमर ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ओके नेक्स्ट देखंतु
जमती कि मैं गोटे एग्जांपल दौर आई बट दिस लैपटॉप आई बट दिस लैपटॉप फॉर फॉर सी हे परिबो कि आज सी नीडेड द लैपटॉप ओके आज सी नीडेड द लैपटॉप बैडली तको बहुत जरूरी थी ला ओके तो आई बॉट दिस लैपटॉप फॉर सी हबो कि एटी कोन हबो हर एटी कोन हबो हर बिकॉज़ इट इज टेकिंग द ऑब्जेक्ट प्लेस आ मु तो कोन कहली प्रीपोजिशन जदी थिवो ता परे हमरो सब बेले ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लागिवो ओके आ गोटे हला हमरा दैन जो कहले पण दैन माने जोटा कंपैरेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव दैन जोथर लागि जेमति कि लार्जर दैन स्मॉलर दैन माने जोटी कि दुईटा पर्सन इनवॉल्व थांती सेठी हमें कंपैरिजन करंती कोन करंती कंपैरिजन करंती ओके से जगह रे हमें दैन लगांती जदि हमरा दैन रहूची ताहले हमरो सेठी कोन हबो सब्जेक्टिव प्रोनाउन लागिबो कि ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लागिबो कि जेमति आपण कोन दैन मी और दैन आई ए टाइप रो क्वेश्चंस बहुत इंपोर्टेंट ओके ए टाइप रो क्वेश्चंस आपन को आसे देखो तो कॉम्पिटिटिव रे जेमती क्वेश्चन आसीबो आपन को मु से रिलेटेड आपन को करू जी तो प्लीज आपन एठी फोकस देके सुनंत जदि कि टू पर्संस रहिला जो दान माने कोन जोठे हमरो टू पर्संस और टू थिंग्स रहिला ओके सेटे हमें दान यूज करचे कंपेयर करूचे आ एटा गोटे कोन सेकंड डिग्री ऑफ एडजेक्टिव फर्स्ट डिग्री जो दला पॉजिटिव कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव है हमरा ओटे सेकंड डिग्री ऑफ एडजेक्टिव ओके तो करेक्ट हमर कोन हबो देखो तो करेक्ट कॉम्बिनेशन कोन हबो करेक्ट कॉम्बिनेशन कोन हबो जदी हमें सब्जेक्ट संगे कंपेयर करूचे ताहले सब्जेक्ट सबले सब्जेक्टिव प्रोनाउन संगे कंपेयर हबो सब्जेक्ट माने आई संगे ही ही कंपेयर हबो ओके सब्जेक्टिव प्रोनाउन संगे सबले सब्जेक्टिव प्रोनाउन से तो कंपेयर हबो ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन संगे सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ही कंपेयर हम जमती कि हर हिम सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन सहित कंपेयर हम सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दुटा हो पारे सेम सेम ओके आ गोटे है पजेसिव जदि पजेसिव रहा पजेसिव सांगे ही कंपेयर हम ओके पजेसिव सांगे ही कंपेयर हम इमती कि मोहित इज टॉलर दैन एग्जांपल दोची मोहित इज टॉलर दैन मोहित इज टॉलर दैन मोहित गुटे सब्जेक्ट ओके तो ये कौन हम हिम और हि कौन हम ये हमारा हि हम सब्जेक्ट संगे सब्जेक्ट प्रोनाउन ही रहिबो ओके हि हिम रहिबो नाही हिम विल बी रॉन्ग दि रोहन इज वाइजर देन सोहन सपोज एग्जांपल दउची रोहन इज वाइजर देन सोहन रोहन इज वाइजर देन सोहन तो सोहन रो दीटा अछि सब्जेक्टिव हे परबो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव कोन हबो हिम सब्जेक्टिव कोन हबो हि किंतु ए जगह रे कोटे ठीक हबो रोहन इज वाइजर देन ओके सपोज मैं कोई भी मोनिका इज मोर इंटेलिजेंट देन ओके आ गोटे एग्जाम दो सी लव्स यू मोर देन ओके मोर देन इटी हमर कौन हम देखो इटे जदि यू अच्छी यू सांगे आम कंपेयर करवा यूटा आम कौन ये ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन तांगे आम जब कंपेयर करवा सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ही रपोज आम एम कह कि ऑल ऑफ सी लव्स यू मोर देन सॉरी ऑल ऑफ सब सी लव्स यू मोर देन आई और मी आई हबनी मी सी लव्स यू मोर देन मी मैंने ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लगे ओके एटा मु बुझेको चाहूँ थी आई होप समस्ते क्लियर अच्छा दैन लगिले आमर जदि दैन रहा सब्जेक्ट सांगे सब्जेक्ट रंपेयर ऑब्जेक्ट सांगे ऑब्जेक्टिव
ऑब्जेक्ट प्रोनाउन ही कंपेरेबल हम ओके देन जदि लगे आई होप ऑल ऑफ यू आर क्लियर इन दिस ओके फिर आउ थे कहूँ जदि आम दैन यूज करूचे कौन से सेंटेन्स ओके जब आम दैन यूज करूचे वाइज आर दैन टलर दैन तो हु इज टलर दैन हि सपोज हि इज टलर दैन तो हिटा गोटे आमर सब्जेक्टिव प्रोनाउन तो ये जगह आम सी किंबा यू किंबा आई किंबा वी ही रखी परिबा वी तो हे परिबानी कारण एटा टू पर्सन्स इनवॉल्व हो ओके टू पर्सन्स इनवॉल्व हेले ना आम कंपेरेटिव डिग्री करती तो ये वी तो आम प्लुराल हो गला तो जेकोसी सिंगुलर प्रोनाउन दैट शुड बी सब्जेक्टिव ओके तो सब्जेक्ट प्रोनाउन सांगे आम कंपेयर करुचे दैन यूज करुचे आम ये सब्जेक्टिव कंपेयर सब्जेक्टिव प्रोनाउन ही यूज हम ओके एमती आप एग्जांपल देली मोनिका इज टलर दैन हि मोनिका इज टलर दैन हि ओके यू आर टलर दैन मी यू आर टलर दैन ओके यू आर टलर दैन मी हेपर कि यू आर टलर दैन मी हो पारना यू आर टलर दैन आए कहीं यूटा आम सब्जेक्ट प्लेस अच्छी बट सी लव्स यू ये यूटा आम ऑब्जेक्ट प्लेस अच्छी तो ये जगह आम आई हेनी मी हम तो ऑब्जेक्ट जगह आम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन र सब्जेक्ट जगह आम सब्जेक्टिव प्रोनाउन रही है सी लव्स यू मोर देन मी ये आम यू सांग मी को कंपेयर कर सी सांग कंपेयर करूने ओके सी सी लव्स यू देन मी तो कंपेरिजन क्या क्या भितर हो यू एंड मी भितर हो गए ऑब्जेक्ट सांग ऑब्जेक्ट ही कंपेरेबल हम तो ये ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन रहा एंड इट इज अल्सो हियर अल्सो यू हाव टू प्लेस ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ये आप एरर फाइंड आउट आसे इट आज जाइए मोर देन आए तो ये आप गलत होगा कि लास्ट आम कर एग्जांपल वर्कशीट कर एक्सरसाइज करवा आउ थे क्लीयर हो ठीक अच्छे नेक्स्ट इज हाँ आ गोटे जो प्लेस करती आम से गोटे भी क्वेश्चन आसे जमती कि आप जाने आम पर्सन जाने ना फर्स्ट पर्सन जाने सेकेंड पर्सन जाने थर्ड पर्सन जाने कि आम कमी आरेंज करवा गोटे सेन्टेन्स सपोज तीन टा जाक प्रोनाउन अच्छी आम कमी आरेंज करवा ओके सपोज एग्जांपल दूचे जमती कि राहुल आई यू एंड रवि राहुल आई यू एंड रवि विल अरेंज एवरीथिंग फॉर अस फॉर द पार्टी ओके अरेंज एवरीथिंग फॉर द पार्टी ओके तो ये देखो राहुल आई यू एंड रवि आर जो सीरियल मैंने जमी अरेंज कराई सेटा आमर ठीक ना भूल अच्छे ओके एमती केमती अरेंज करवा टू यहाँ के अरेज करवा जस्ट मिनट हटे बार देखो या सब कमी अरेज करवा टू थ्री वन रे मैंने सेकेंड पर्सन फास्ट हम थर्ड पर्सन हम तापर फास्ट पर्सन हम कत जदि सेंटेन्स गोटे मोराल अच्छी मैंने इमोराल ना मोराल अच्छी मैं गोटे भल जिन अच्छी ओके गुड थॉट अच्छी ताले से जगह आमर एमती अरेंज हम टू थ्री वन टू मैंने कौन सेकेंड पर्सन कौन हम आम ये यू तो यू राहुल ओके थर्ड पर्सन ये कौन कौन अच्छा राहुल एंड रवि ओके रवि तापर लास्ट रे हमरा आई ओके एंड आई विल अरेंज एवरीथिंग दिस विल बी द प्रॉपर ऑर्डर यदि हमरा सेठी इमोरल अच्छी मोरल ना इमोरल अच्छी एग्जांपल दोचे इमोरल केमती जेमती कि जस्ट आई मीन एग्जांपल दोचे जेमती कि आई अजय फर्स्ट हमें लगवा यू आई अजय एंड रवि ओके आर द मेन अक्यूज्ड ऑफ द क्राइम
Okay, are the main accused? ओके मैंने ये गोटे आमर भल थट आस इमोराल थट आस क्राइम रिलेटेड आम गोटे कथा कर जगह आमर कमी अर्डर आसो सब मन रखे जगह आमर फर्स्ट सेकेंड थर्ड अर्डर आसो तो फर्स्ट पर्सन कौन आई आई तापर कौन हम नेक्स्ट विल बी यू सेकेंड पर्सन कौन हम यू आई यू देन आसीज आमर अजय एंड रवि अजय एंड रवि ओके आई होप यू आर क्लियर अगर मोरालिटी अच्छे तेल आमर टू थ्री वन जीव जी इमोराल अच्छे तेल आम फर्स्ट सेकेंड थर्ड रे जीव जब से आम नेगेट करदे सपोज यू आम सेन्टेन्स को नेगेट करदे कि यू आई अजय एंड रवि ओके आर नट द आक्यूज अफ द क्राइम आर को आर नट करदे तो कौन हो आईटा नेगेट रहा इमोराल हेनी मोराल हो जगह आम कमी करा से जगह पुणी आम टू थ्री वन आस यू ओके अजय एंड रवि ना यू अजय रवि एंड आई आर नॉट द मेन अक्यूज्ड ऑफ द क्राइम यदि क्राइम रिलेटेड अच्छे तेल टू थ्री वन टू वन टू थ्री यदि मोरल अच्छे तेल टू थ्री वन आई थिंक यू आर क्लियर यस ऑल ऑफ यू आर क्लियर यस चलो सेटा हमरा पढ़े से आपको जनईदेली नेक्स्ट अच्छे इंडेफिनेट प्रोनाउन ये भी बहुत डाउट आसे इंडेफिनेट प्रोनाउन ओके इंडेफिनेट प्रोनाउन कौन देख जमीक आम इंडेफिनेट दीटा जिनस अच्छे गोटे लिविंग थिंग आ गोटे नॉन लिविंग थिंग ओके गोटे लिविंग गोटे नॉन लिविंग तो लिविंग मैंने कौन जमी पर्सन आसपार ओके नॉन लिविंग रे बाकी सब थिंग्स आसपार तो से जगह आम तीन टा सेक्शन अच्छी है तो नॉन एटा आम लिविंग रे कौन कौन आसपार जमती कि नो वन ओके एनी वन एवरी वन आउ कौन आसपार नो बड़ी वन या बड़ी नो वन आर नो बड़ी ओके एनी वन आर एनी बड़ी anybody next is everyone or everybody okay and something non living re kon asibo nothing anything ya fir everything eguda hala amara kon indefinite mane definite no ami ta bisare jani nahanti okay to indefinite that is जदि आम ये भी आम आप भर्ब जानते मुझे कहि ये जो एव्री वन एव्री बड़ी नो बड़ी आगे आम सब बेले सिंगुलर वर्ब यूज हुए ओके इज और वाज सब सिंगुलर वर्ब यूज हुए एव्री वन इज एव्री वन आर हेनी नो बड़ी इज एव्री वन इज ओके एव्री बड़ी इज तो सिंगुलर वर्ब यूज हम तो सागर चलो युवा है इंडेफिनेट प्रोनाउन तो जमती एग्जांपल मु कहि ओके एवरीबॉडी इन माय ऑफिस एवरीबॉडी इन माय ऑफिस इज ऑनेस्ट और आर ऑनेस्ट इज ऑनेस्ट ओके इज ऑनेस्ट कारण इट विल टेक ऑलवेज अ सिंगुलर वर्ब एंड डू हिज वर्क और डज हिज वर्क डज हिज वर्क डू हेनी कारण सिंगुलर वर्ब लगे डज हिज वर्क ऑनेस्टली एवरीबॉडीटा कौन को टाइप ऑफ प्रोनाउन इंडेफिनेट प्रोनाउन ओके नोबडी इज इंटरेस्टेड इन दिस सेमिनार नोबडी इज इंटरेस्टेड एवरी वन इज बिजी डूइंग हिज वर्क एवरी वन इज बिजी इन दिस वे वी कैन अंडरस्टैंड इंडेफिनेट प्रोनाउन खाले ये गोटे जिनस डाउट थे समस्त सिंगुलर वर्ब लगे कि प्लुराल वर्ब लगे सो बी वेरी मच क्लियर कि ये आम सिंगुलर वर्ब लगे इज ओके नोबडी इज एवरीवन इज चलो नेक्स्ट इज हाँ ये सब थे आम इज लगे ओके चलो जमीक मुझे कौ जगह आम एनी वन एनी बडी आम यूज करेंटा भी कहे जमीक सपोज एग्जांपल आई डोंट हाव जी ये आई डोंट कर ऑलरेडी नेगेटिव अच्छी
इट मुझे जब लिखी आई डोंट हैव नथिंग आई डोंट हैव नथिंग टू ईट ताले सेटा हमर कोन हे जीव रॉन्ग हे जीव इट कोन हे जीव आई डोंट हैव एनीथिंग टू ईट ओके आई डोंट हैव एनीथिंग ए टाइप रे भी हमर आसे एरर फाइंड आउट रे आई डोंट हैव नथिंग टू ईट तो ये गलत हो जाए आई डोंट हैव एनीथिंग टू इट कारण दुटा नेगेट आम रही पार्बन ये अलरेडी नेगेट अच्छे ये नेगेट रही पार्बन हाँ सब आसवा आम वेट करूँ सब आसे नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट गोटे एग्जांपल दौर कि आई हाव नथिंग टू इट ताले ठीक अच्छे ओके आई हाव नथिंग टू इटे ठीक अच्छे कारण ये आमर पॉजिटिव अच्छे तो ये आमर नेगेटिव हो पार यू डोंट हैव नथिंग टू इट विल बी रॉन्ग दुटा नेगेटिव हो पार इन दैट केस हमको एनीथिंग यूज करिवार अच्छे ओके सेमती आउ गोटे एग्जांपल दौर जो आम नेगेटिव वर्ड जमीक नेगेटिव वर्ड आम कौन कौन हो पार हाँ वेरी इंपोर्टेंट नेगेटिव वर्ड गुड़ा जानतु कौन कौन आम नेगेटिव वर्ड सब कौन कौन नेगेटिव वर्ड देखो जमीक मुझे कहबी कि हार्डली यहाँ गोटे नेगेटिव वर्ड स्कार्सली यहाँ गोटे नेगेटिव वर्ड रेयरली नेगेटिव वर्ड नेवर नेगेटिव वर्ड सेल्डम दैट इज ऑल्सो नेगेटिव वर्ड अंटिल नेगेटिव वर्ड अनलेस नेगेटिव वर्ड ओके एंड लेस्ट दैट इज ऑल्सो नेगेटिव वर्ड ये सब आम नेगेटिव वर्ड युवा सब आम नेगेटिव वर्ड तो आम गोटे सेंटेन्स ना नॉट जदि यूज करूचे को भी नेगेटिव वर्ड यूज करूचे ताले आम ये सब यूज करना बिकज टू टू नेगेटिव्स कैन नॉट बी यूज इन ए सिंगल सेंटेंस जमी एग्जांपल दौर ओके एग्जांपल सपोज विजय कुड नॉट स्कार्सली कंसेल हिज हैप्पीनेस तो ये जगह देखो कुड नॉट ऑलरेडी नेगेटिव अच्छे स्कार्सली भी गोटे नेगेटिव वर्ड ये हमारे रॉन्ग बुझे ये हमारे कौन हो कुड नॉट हाइड हो पार could not hide okay could not hide he paribo to ei jagare apan di ta negative use kar paribe nahi next word suppose example agote douchi when i read this book ya biography okay when i read this biography I found something. Oh, sorry, I have just a minute. I hardly found something. समथिंग करदे हार्डली फाउंड समथिंग इन हिज कॉरिडोर हो गला कि कौन सी गोटे इन हिज आलमीरा समथिंग ओके इन द आलमीरा जोटा भी नेक्स्ट वर्ड छाड़ू ये जगह बुझान ये हार्डली गोटे नेगेटिव वर्ड तो ये कौन हम समथिंग हम किपर ये जगह कौन हम एनिथिंग आप नेगेटिव वर्ड नुह कहीं एनिथिंग यूज करवा कौन यूज करवा हार्डली गोटे मैंने किसी पाइली समथिंग मैंने किसी पाइली ओके हार्डली फाउंड समथिंग तो ये जगह आम एटा हो पार्बन तो हार्डली पाखे आम कौन यूज करनीथिंग किसी भी पाइली आई कुड नॉट फाइंड आई हार्डली मीन्स आई कुड नॉट फाइंड एनीथिंग ओके आई कुड नॉट फाइंड समथिंग हो पार्बन आई कुड नॉट फाइंड एनीथिंग विल बी द करेक्ट आंसर ओके तो यहाँ आ गोटे जिनस जमीक आपको कही वन
वन रो पजेसिव कौन हम वन्स ओके वन रो पजेसिव हम वन्स ये मन रख ये जगह आपोस्ट्रोफी लगे ओके वन वन्स एग्जांपल वन्स वुड रेस्पेक्ट वन्स कंट्री ओके और वन्स कंट्री मेन ये जगह टी आप मन रखिए वन पाखे वन्स हम चलत आई होप सब किसी ठीक ठाक बुझी पार्टी आप डाउट आगो को जीवा डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन लास्ट एटा डिस्कस कर दबा हमें जी कारण प्रोनाउन बहुत अच्छी भल से न बुझिले मैक्सिमम क्वेश्चन हमर आसे प्रोनाउन रो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन ओके डेमोन्स्ट्रेटिव माने कोन ओटे शो करबा देखिबा डेमोन्स्ट्रेट करबा ओके गोटे जिंस को हमें देखिबा दैट इज डेमोन्स्ट्रेटिव जमती कि आम कौन करवा दिस दैट दिज एंड दोज यही दिस दैट दिज दोज को डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भाव भी यूज करती डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव भाव भी यूज करती दिस बॉय दिस गर्ल दिस हाउस दिस इज ओके जो नाउन रही पचे देन दैट इज प्रोनाउन ओके दिस दैट दिस दोज से डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन तो आमें कौ जगार दिस दैट दिस दोज यूज कर पारा एनिमल्स पाखे बर्ड्स पाखे ओके एनिमल्स बर्ड्स आउ इनसेक्ट पाखे भी आम यूज कर पारा नॉन लिविंग थिंग्स पाखे यूज कर पारा बट लिविंग थिंग्स पाखे आम यूज कर पारा कि पर्सन पाखे आम यूज कर पारा कि नो ये जगह आम थर्ड पर्सन यूज करवा ही सी इट ये जगह आम यूज कर नहीं ओके सो दिस दैट दिस दो जो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन अच्छे से को जगह लगे एनिमल्स बर्ड्स इनसेक्ट नॉन लिविंग थिंग्स पाखे ओके दिस इज राहुल विल बी रॉन्ग दिस इज राहुल गलत हो ना रॉन्ग ही इज राहुल बट दिस इज अ रेडियो दिस इज अ टीवी दिस इज अ फोन इट इज ओके क्लियर दिस वन इज बर्ड्स एनिमल्स बर्ड्स इनसेक्ट एंड नॉन लिविंग थिंग ओके तो पर्सन ने यूज कर पारा डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन ओके पर्सन ने सब थर्ड पर्सन प्रोनाउन यूज कर पारा ये तो आप जानते दिस आउ दैट आम नियर पर यूज करती दिस एंड दोज आम फायर थिंग्स यूज करती ओके चलत ये गोटे एग्जांपल करदे ए ओके जमती कि एग्जाम्पल कह द स्ट्रीट ऑफ मुंबई स्ट्रीट ऑफ मुंबई ओके आर वाइडर देन ये कौन हम दैन सपोज मुझे चाहूँ कहवाप कि दैन डेली डेली रोड ओके दैन डेलीज ओके तो ये कौन हो पार दोज ऑफ डेली दोज ऑफ डेली कहीं दोज सॉरी ये स्ट्रीट्स स्ट्रीट्स अच्छी तो प्लूराल अच्छी तो आम कौन कर दोज ऑफ डेली सब जब कह द स्ट्रीट ऑफ मुंबई इज वाइडर दैन ओनली स्ट्रीट यहाँ पे स्ट्रीट्स हमनी खाली स्ट्रीट द स्ट्रीट ऑफ दिल्ली द स्ट्रीट ऑफ मुंबई सिंगुलर रे ताले हमर सिटी कोन हिजबो दैट ऑफ दिल्ली ओके तो सिंगुलर केस रे सिंगुलर डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन प्लूराल केस रे प्लूराल डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन द सीएम ऑफ हरियाणा इज मोर करप्ट दैन That of UP, the minister of Haryana are more corrupt than those of ministers. Rejibo thale those of, okay, ministers ekhle those of. The one minister ekhle CM thale that of. Students of Bihar are more intelligent than Haryana, the those of Haryana, okay. So seta apn jaane darkar, ame ko jagar use kariba.
तो आई होप जितने के मैं जो डिस्कस करले समझते बुझले आउ थरे देखे दोची आमे आज कौन डिस्कस करले नाउन आमे डिस्कस करी सारी थिले ओके आज आमे प्रोनाउन स्टार्ट करले प्रोनाउन आमे कौन स्टार्ट करले प्रोनाउन ने पर्सनल प्रोनाउन कितने प्रकार प्रोनाउन आमे फर्स्ट डिस्कस करले पर्सनल इंडेफिनाइट डेमोन्स्ट्रेटिव रिलेटिव रेसिप्रोकल रिफ्लेक्सिव पजेसिव डिस्ट्रीब्यूटिव इंटरोगेटिव एंड एक्सक्लेमेटोरी तो रिफ्लेक्सिवटा आम एम्फाटिक भी दुटा जगह आम कमी यूज करें बुझा नेक्स्ट आम पर्सनल प्रोनाउन आज डिस्कस कले फर्स्ट पर्सन आम जान लें फर्स्ट पर्सन सेकेंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन ओके तो पर्सनल प्रोनाउन दी केस था दुटा केस था सब्जेक्टिव केस एज वेल एज ऑब्जेक्टिव केस सब्जेक्टिव केस रे हमर आई वी इन फर्स्ट पर्सन ओके आई वी इन फर्स्ट पर्सन यू इन सेकेंड पर्सन एंड ही सी इट दे इन थर्ड पर्सन ओके एटा हमर सब्जेक्टिव प्रोनाउन तार ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन कोन हे आई र मी वी र अस यू र यू ही हिम सी हर इट इट एंड दे देम ओके एटा मे बुझले तो एटा मु आपन को देखे हो चाहन तली कि पर्सनल प्रोनाउन ने सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट रे केमति हुए चेंज हुए नेक्स्ट पॉजिटिव प्रोनाउन हमें कले जोटा कि हम को गोटे रिलेशनशिप बिलोंगिंगनेस ओनरशिप को शो करे तो आम केमती कंपेरिजन कले आडजेक्टिव आउ प्रोनाउन विषय में पजेसीव आडजेक्टिव मैंने गोटे नाउन रिप्रेजेंट करता है पजेसीव प्रोनाउन आम नाउन न था लाइक माइन योर्स आवर्स देयर्स यदि गोटे एस लगी जाऊँगा गोटे प्रोनाउन हो जाए आवर्स देयर्स ओके गोटे प्रोनाउन हो जाए नेक्स्ट इज ये मुझे देखिए केमती आई रई इज द आडजेक्टिव पजेसीव आडजेक्टिव माइनस पजेसीव प्रोनाउन आवर इज आडजेक्टिव आवर्स इज प्रोनाउन योर इज आडजेक्टिव योर्स इज प्रोनाउन ही इज आडजेक्टिव ही इज ऑल्सो पजेसिव प्रोनाउन बोथ आर सेम ओके हर हर्स इट इट्स देयर देयर्स ओके तो एटा आपण कन्फ्यूज हेबेनी दिस इज आडजेक्टिव एंड दिस इज प्रोनाउन ना सॉरी पजेसिव प्रोनाउन ओके नेक्स्ट ये मैं एग्जांपल लेकर दिस फुटबॉल इज आवर्स दिस इज आवर फुटबॉल एंड दिस फुटबॉल इज आवर्स तो ये आवर्स है गोटे पजेसिव प्रोनाउन दिस इज आवर इज हियर एडजेक्टिव तो ये आम किसी किसी एग्जांपल नहीं डिस्कस कर तो पजेसिव एडजेक्टिव प्लस नाउन टाक आम रिप्लेस कर पजेसिव प्रोनाउन रे ओके नेक्स्ट इज आम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन कौन कौन था यहाँ आम जो डिस्कस कले ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ताको आम कौ जगह आम सब्जेक्ट प्रोनाउन यूज हे कौ ऑब्जेक्ट कौ जगह ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज हम सेटा भी आम डिस्कस कले जमीक लेट पाखे आम सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यूज हम लेट मी स्पीक लेट मी ओके लेट आई हेनी सेमती बिटवीन रे मुझे कहली बिटवीन रे सब कौन हम बिटवीन जदि बिटवीन आउ दैन ओके ये दुटारे भल भाव बुझीज बिटवीन पाखे आम कौन हम बिटवीन यू एंड मी ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लगे बिटवीन पाखे दैन पाखे जब सब्जेक्ट थी सब्जेक्टिव प्रोनाउन ऑब्जेक्ट थी तो ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन पजेसिव थी तो मैंने सेम क्लास सब बेले कंपेयर सागर सेम क्लास प्रोनाउन लगे बट बिटवीन सागर सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन लगे ओके बिटवीन पाखे सब ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन बिटवीन यू एंड मी हिम एंड हर सेमती लगे नेक्स्ट इज किसी किसी एग्जांपल सहित कले जमी दैन पाखे मोहित पाखे सब्जेक्ट पाखे सब्जेक्ट प्रोनाउन लगे ओके आ गोटे एग्जांपल देखिए ऑब्जेक्ट पाखे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन लगे आई सी लव्स यू मोर दैन मी कारण ये यूटा गोटे ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन तो सागर में ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन ही कंपेयर करके तो आम कमी सेंटेन्स को आरेज करवा मैंने प्रोनाउन को तो यदि मोरल केस रे अच्छे तेल आम टू थ्री वन अरेंज करवा सेकेंड पर्सन थर्ड पर्सन एंड फर्स्ट पर्सन यदि अन इमोराल केस रे अच्छे तेल आम फर्स्ट सेकेंड थर्ड रे क्योंकि मैंने कौटी गलत अच्छे आम निजी फास्ट रखा से कौटी भल अच्छे आम निजी को लास्ट रखा ओके भल जिनस नेक्स्ट इज हाँ इंडेफिनेट प्रोनाउन जोटा को मुझे कहली नो वन एनी वन जोटा को नन बोली भी कहती नो वन नन एनी वन एनी एव्री वन नो बड़ी एनी बड़ी एव्री बड़ी नथिंग एनिथिंग एव्रीथिंग ओके ये गुड़ा हमारे होगा इंडेफिनेट प्रोनाउन हाँ समबड़ी समथिंग समवन सेटा भी हमारे इंडेफिनेट प्रोनाउन ओके नेगेटिव वर्ड्स कौन कौन थी हमारे हार्डली स्कार्सली रेयरली नेवर एगुड़ा है इंडेफिन सॉरी नेगेटिव प्रोनाउन आम नेगेटिव प्रोनाउन टाक आ गोटे नेगेटिव वर्ड सागर यूज करना ओके आगे आम एनिथिंग यूज करती
ओके डेमोनस्ट्रेटिव प्रोनाउन जोटा का मैं शो करिया पई डेमोनस्ट्रेट करिया पई यूज करंती ओके तो दिस दैट दिस दोस तो दिस एटा हमरो माने दिस दैट दिस दोस टा हमर सब बळे नॉन लिविंग थिंग्स एनिमल्स बर्ड्स एंड इंसेक्ट पई यूज करंती ओके बस दैट्स इट हमें आज इत की ही करी चंती ओके एनीथिंग यू वांट टू आस्क फॉर 5 मिनट्स एनी डाउट मैम जो नो कहले मैम आई हेलो हार्ट फाउंड समथिंग सेठी काई करे नेगेटिव तो उन्हें सेटा टिके बुझी हलानी हेलो हाँ मैम जो सेंटेंस टा कहले आई हार्डली फाउंड समथिंग तो हार्डली नेगेटिव वर्ड तो समथिंग तो मैम नेगेटिव तो नुए तो कौन हाँ पाई हाँ हेलो हाँ हाँ सेठी एग्जैक्टली सो गुड एग्जांपल दे थी आई हार्डली फाउंड एनीथिंग कारण आमे सब जत आमे नेगेटिव यूज करू छे नेगेटिव आमे यूज करू छे कि नेगेटिव प्रोनाउन गुडा कहिल जो नेगेटिव वर्ड गुडा कहिली हार्डली हेला रेयरली हेला आई हार्डली डन एनीथिंग आई हार्डली डन एनी मिस्टेक आई हार्डली डन समथिंग समथिंग गोटे कौन गोटे पॉजिटिव ता पाखे आम कमी मुझे किसी करनी मुझे किसी खाईनि मुझे मैंने करी दैट इज डिफरेंट बट हार्डली इज ऑलरेडी नेगेटिव तो नेगेटिव सांगे आम कमी किसी करी बोली कहीपर ना मैडम हेलो लिटिल लिटिल टा लिटिल इज आल्सो ए नेगेटिव वर्ड की नहीं, लिटिल टा नेगेटिव नु हाँ ओके लिटिल मोटा बुक टा टा देखे थे लिटिल टा नहीं नेगेटिव रेयर पॉजिटिव ताको कोन ते मोटे रेयर पॉजिटिव माने बहुत कम सब तो लास्ट रे हमर सेटा जाए बट सेट इज नॉट रिगार्डेड एज नेगेटिव ओके बट रेयरली टा हमरा नेगेटिव मैडम रे यूज हो छे लिटिल टा हमरा नेगेटिव रे यूज होए नहीं नहीं मैडम एंटी की लिटिल गोटे टा एग्जांपल नेगेटिव देले वार हाँ के मु लिटिल गाइस पचाउ हाँ मैं कौन तो लिटिल टा नेगेटिव वार की कहू छी पचारू छी यार यूज ऊपर डिपेंड करूछ देखो तो लिटिल टा हमें गोटे जमती की रेयर पॉजिटिव रे हमें सेटा यूज करंती रेयर पॉजिटिव माने ऑलमोस्ट नेगेटिव किंतु हेड गोटे नेगेटिव वर्ड नु है जमती हार्डली गोटे नेगेटिव वर्ड नहीं मैडम मु कहार माने मु गोटे बुक पढ़ी थी तो एबे हार्डली सेल्डन नेवर स्कैरली लिटिल ऑल दीज आर नेगेटिव वर्ड लिखा है दिला नेगेटिव एडवर्ब लिखा है दिला था मैडम हाँ मुँह भी जानी ची माँ लिटिल भी नेगेटिव रे जाए हाँ सब लिटिल नेगेटिव आई भी हैव जाए बट यूजेस आर डिफरेंट यूजेस आर हाँ डिफरेंट यूज आंसर नहीं कि मैडम एग्जांपल हाँ यूज अनुसार है मैडम देखो गुड एग्जांपल दो ची यूज ऑफ लिटिल ला देखो जस्ट मैडम अ मिनट इन पॉजिटिव सेंस रे मैम जमती कि दिंतु आई हैव तो गॉट लिटिल मनी लेफ्ट इन माय अकाउंट ये जगह कौन हवा आई हैव फ्यू हवा लिटिल मैम आई हैव गॉट फ्यू नहीं मुझे गोटे एग्जांपल दो जी आई हैव गॉट लिटिल मनी लेफ्ट इन माय अकाउंट ताहले कौन हवा से जगह एटा नेगेटिव हो मैम बट ही हैज फ्यू फ्रेंड्स इन ही हैज फ्यू फ्रेंड्स एंड आई हैव फ्यू पीपल स्टॉप टू लिसन एंड ही हैज फ्यू फ्रेंड फ्यू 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 फ्रेंड्स ये जगह कौन हम कौ जगह हमारा पॉजिटिव कौ जगह नेगेटिव फ्यूटा आमरो पार्सली पॉजिटिव नेगेटिव लिटिल टा आमरो नेगेटिव रे बोला मैम रे केमिति गला जेम धर जो गोटे देर इज लिटिल लेफ्ट देर इज लिटिल दैट वी कैन डू देर इज लिटिल टाइम टू वेस्ट ये जगह हमारा कौन हो लिटिल मैम ये जगह आमे जना लिटिल यूज कर चंदी कि बट दैट सेंस इज टोटल दैट हाँ मींस से फर्स्ट एग्जांपल आई हैव जोटा आपन लिटिल देले टाइम मीन्स आई हैव नो टाइम लेफ्ट हाँ देखो नो आई टाइम हैव यस लिटिल टाइम ए जगह हमरा लिटिल ले यूज टा गुटे नेगेटिव सेंस रे होची आई हैव लिटिल टाइम लेफ्ट माने आई हाँ हैव नो टाइम लेफ्ट टू वेस्ट ओके आई हैव लिटिल हाँ टाइम किंतु आ गुटे जगह मु कहबे कि एग्जांपल दिस इज लिटिल अबाउट यू देयर इज लिटिल थिंग दैट यू कैन डू इन द सिचुएशन तो सही जगह हमरा नेगेटिव हो ना पॉजिटिव हो सेंटेंस लिटिल चांस देयर इज लिटिल चांस तले से हिसाब जगह कौन हबो नेगेटिव हाँ हाँ रेयर लिटिल चांस मीन्स ही आपण नॉट पॉजिटिव माने डिस्क्वालीफाई लिटिल ऑलमोस्ट चांस मीन्स नेगेटिव ही यू आर
हाँ लिटिल चांस मीन यू आर नॉट क्वालिफाइड, देयर इज लिटिल चांस ऑफ रेन नेगेटिव मैडम, ए जगह रे सेटा को कोनते रेयर पॉजिटिव माने रेयर ऑलमोस्ट नेगेटिव ओके यस मैम यस मैम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नेगेटिव बिगी निम फ्यू ऑफ यू हमें जो यूज करंती दैट इज कॉल्ड रेयर पॉजिटिव माने ऑलमोस्ट हमें तो को नेगेटिव केस रे यूज करंती ओके मैम मैम मोर उडे क्वेश्चन थिला मैम मैम जमती की आपण कहले जो मोरल सेंटेंस आ अन मोरल सेंटेंस हां जमती की मोरल रे हमरा फर्स्ट 2 3 1 आसीबो बाकी अन मोरल 1 2 3 आसे मैम के जानबे हाउ टू नो दिस इज द मोरल सेंटेंस जमती की आपण को कहले गोटे एग्जांपल गोटे क्राइम की गोटे अक्यूज गोटे माने किछ गोटे दोष टाइप रो जिन सर दंड विधान होउची दोष होउची से जगह रे हमें निजो को फर्स्ट रखिबा आई सेटि फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन रहिबो बट किछ गोटे भलो जिन सो माने वी आर डूइंग समथिंग गुड समथिंग मोरल समथिंग गुड जोटि कि किछ गुड फील अछि से जगह रे हमरो आइटा लास्ट रे यूज करबा ही यू ही आ बोंस गिल बलिया सेंटेंस में हो सेटा त हमर गोटे आसीबो इंटरोगेटिव प्रोनाउन हम सेटा डिस्कस करिबा इन द नेक्स्ट क्लास इंटरोगेटिव एंड रिलेटिव सेटा हम डिस्कस करिबा मैम तो टिके मोरल रो गोटे दिटा सेंटेंस माने टिके कोंतु जेमते एग्जांपल मैम कहले कि राम सैम यू एंड मी यू एंड आई ओके अरेंज द पार्टी ऑल टुगेदर तो सेई जगह रे हमरा कोन हैला गोटे पार्टी अरेंज करू चंदी तो सेई जगह रे हमरा मोरल हैला तो हम 2 3 1 ने जीवा 2 माने यू राम सैम एंड आई अरेंज द पार्टी ऑल टुगेदर ओके किंतु आमे सेटा गोटे हमर गोटे माने गोटे किछ भलो काम करले तो ताले हमर कोन करिवा सबले सेकंड पर्सन को फर्स्ट रखिवा देन थर्ड पर्सन देन फर्स्ट पर्सन किंतु को जगह गोटे हमे किछ गलत काम करू जे तो तापे हमे को माने अक्यूज फील हो जे गोटे क्राइम हो जे जगह हमर सबले 1 2 3 रेशियो 1 2 3 पर्सन हिसाब रे अरेंज करिवा अगेन हम नेक्स्ट क्लास रे एग्जांपल सहित करबा ओके इठु ही स्टार्ट करबा हमें सेंटेंस अरेंजमेंट केमती करबा प्रोनाउन को अरेंजमेंट केमती करबा बाकी ओके मैम हमें समथिंग रे भी किछ ले यूज केमती हमें समथिंग समबडी एंड समवन तार यूजस ता करबा हमें एथर तो सेटा डिस्कस करी नहंती एंड एनीथिंग एनीवन एनीबॉडी no one nothing nobody and everyone anything everybody ami ta ko to kahile but something someone somebody ro kichu kichu example sa ta kahile it will be very clear okay eta ami next class re kariba okay ma'am and next class ami seta complete kala pare kichu exercise kariba tahale amar sabu jinso clear hoi jibo ha ma'am jete exercise karo sete amar doubt ta ma'am clear hobo exercise kariba kintu pronoun chapter ta tike lengthy सब जिन सब बुझिबा को पड़िबा फर्स्ट तापर एक्सरसाइज करियो मैम आज तो जहां हमें पढ़ले ना आउ टिके ओवर क्विक रिवीजन कर दबा नेक्स्ट पीरियड हां हां ठीक अछि रिमाइंड पाइन ओके मैम ओके हेलो मैडम मो प्रिय पचर खांती तो टोटल मो तो आज फर्स्ट क्लास जॉइन करली टोटल केत्ता क्लास हे चलती हमरा नाउन कंप्लीट हे जे 2 3 क्लास रे तो सेटा मो रिकॉर्डिंग क्लास से देख परबी अन टेस्ट भी हमें करी थी टेस्ट भी अपन आप फिर कर दियो तो मैंने री सेटा को एटलीस्ट प्रैक्टिस कर दियो तो देखिए ठीक है धन्यवाद ओ क्लास का आज जेम चला कल भी सेम टाइम रे सेम टाइम रे होगा तो वीकली सब दिन होगी सेम टाइम रे नहीं 2 3 डेज होगा हमारा वीकली ठीक है मैडम ओके वी विल गेट द यू नो रूटीन एंड एवरीथिंग टाइम टेबल केमती रहबो जाना पड़ जइबो ओके देखो द प्रोनाउन ने जहां भी डाउट अछि प्लीज नोट इट डाउन इन द नेक्स्ट क्लास फर्स्ट आई विल टेक योर डाउट्स सेटा रही गला माने आपन को सेटा माने डाउट रहला माने आपन को सेटा नेक्स्ट प्रॉब्लम डाउट ता न रहबा दरकार इवन इफ यू कैन आल्सो सेंड मी इन माय व्हाट्सएप नंबर वो क्वेश्चन आपन पठे परबे आई विल क्लियर द डाउट्स टाइम देखे कि मो डाउट क्लियर करबे किंतु डाउट रहबे ने एटलीस्ट यू नोट इट डाउन कि कोन कोन डाउट रहला को पार्ट आपन बुझी पाइले ने सेटा मो क्लियर करबे ओके चलो बाय एवरीवन ओके मैम गुड नाइट गुड नाइट।